हेलो नमस्ते अंकल, कैसे हैं? ठीक है। एक अच्छा सा हेड मसाज कर दीजिए। कैमरा वाला देखिए, उसको देखिए। धीरे धीरे बोलना सोफी अकेले अकेले भेजना, अकेले, हाँ अकेले भेजना। फोन दे हेलो अकेले आना, हाँ लेके, और उसे घंटी को भी लेके आना, घंटी को भी, हाँ लेके आना मेरा भाई काम। चलो थोड़ा धीरे धीरे ज़्यादा
डायरेक्ट
टीम बाजूला